people have started realizing the importance of this. ये मेरा पूरा छूट गया, ये ना एब्सोल्युटली छूट गया। यहाँ हुआ आपने जब भी किया, हाँ ये वाला पर ऐसा स्ट्रेच किया ना, यहाँ पे स्ट्रेच आ रहा है। फैट की वजह से भी शायद मूवमेंट थोड़ी कम हो जाती होगी ना? नहीं, लाइक फैट इतना हाँ मैटर करता है, नो वे एनीवेज मैटर करता है ये, पर आपका कैसा है कि स्ट्रक्चर पोस्चर बहुत ज़्यादा मेंटेन करें। आपके मसल्स अगर स्टिफ हुआ है बहुत टाइम से बैठने की वजह से, खड़े रहने की वजह से, तो आप मसाज कराते हो आंटी? मसाज भी थोड़ा रेगुलर करिए, मसाज हेल्प करता है। इनफैक्ट ऐसा नहीं है कि जो वर्कआउट करते हैं बट वो क्या सबके करते हैं ना, कुछ भी मसाज करते हैं वो। कुछ भी वाले को मत बुलाओ, अच्छे को बुलाओ। एक बार आपने बुलाया, एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है, ठीक है, दूसरे को बुलाओ, तीसरे को, जब तक आपको बेस्ट नहीं मिल जाता है। हाँ, या आपके कोई कॉन्टेक्स्ट में कोई ना कोई तो होगा ही जो आपको बता सकता है, जो प्रोफेशनल हो। ऐसा प्रोफेशनल जो पॉइंट्स को पकड़े एंड पॉइंट्स के पे काम करे, ऐसा नहीं क्योंकि हाथ लगा के कोई भी इंसान थोड़ा ऐसा करेगा तो अच्छा ही लगता है, पर वो पेन रिलीफ करके नहीं जाते, वो सिर्फ टाइमिंग अच्छा लगता है जब तक वो कर रहे हैं। क्योंकि मसल्स को सॉफ्ट रखना ज़रूरी है, उसको लाइक यू नो रिलैक्स करना ज़रूरी है। मसाज से रिलैक्स मिलता है। उल्टा लेट जाए नहीं, यहाँ पे फील हो रहा है पूरा ऐसा ऊपर की तरफ आ गया। आंटी अभी सांस लीजिए, पूरी से सांस छोड़िए। राइट है कि आपको प्रॉब्लम होगा तभी जाएंगे, इसका अच्छा है दैट यू शुड गो। यस, सांस लीजिए, द प्रॉब्लम अराइज दैट्स छोड़िए। पेन के लिए वेट नहीं करना चाहिए। स्टिफनेस इज वन थिंग दैट यू नीड टू गेट। अलाइन हो जाए उतना ही बस। हाँ उतना ही बस, पर एक्चुअली क्या है ना कि वो जो वो क्रैक होने की जो फूटने की जो फीलिंग है ना आंटी, वो बहुत अच्छी है। इनफैक्ट मेरे लिए भी बहुत सेटिस्फाइंग है, और पेशेंट के लिए तो और है ना, एक मज़ा आया ऐसा। क्रैक आया ना, छोड़ दीजिए, हल्का छोड़ दीजिए। टीबिया रोटेट टुगेदर। ये भी तो वो ऐसे ऐसा हो गया। हाँ टीबिया रोटेट उनको ना पैर ऐसे फॉल हो जाता है। अभी मैं ऐसे करूँ ना तो ये ऐसे हो, मतलब नॉर्मल में ऐसे नहीं वो रहता। पकड़ा हुआ है उन्होंने, अदरवाइज ये मैंने पकड़ा है, मैं नहीं पकड़ूँ ना तो ये फॉल हो जाता है। नी के वजह से भी ये स्टार्ट होता है। हाँ, जब नी पे पेन होता है ना, ये राइट साइड पे ज्यादा है ना। हाँ नी पे पेन होने से हम थोड़ा नो ये इस एंगल को थोड़ा ऐसा शिफ्ट करते हैं बाहर की और तरफ। उनकी फिंगर भी डिफॉर्म हो गई। हाँ ये वाला। दैट वो जो सेकंड फिंगर सेकंड ये वाला, फिंगर हाँ। वो लोड नहीं ले पा रही क्योंकि टो ये का भी weight थर्ड भी हो उस पे गई। जा रहा हाँ, है। थर्ड अभी आ रही है। फोर्थ कम है पर थर्ड थोड़ी ज़्यादा है, इससे बहुत ज़्यादा ही है। बहुत ही ज्यादा। वो है ना उनका वेरिएबल काफी उनका ये है विल पावर स्ट्रॉन्ग, तो पेन भी बेयर करते ही रहते नहीं हाँ, तो समझ में आ गया आंटी थोड़ा ऐसा है ना। तो उनको ऐसे वो ऑपरेशन नहीं करना है ना, तो पेन होगा तो भी वो कंप्लेन नहीं करते। हाँ क्योंकि ऑपरेशन नहीं है। सारा कुछ करके भी डिड दैट ऐसा स्ट्रेट हुआ या ऐसे जा रहा था। अभी मैं जब ऐसे ऐसे कोशिश कर रहा था ना इनको ऐसे देखने के लिए, देखो यहाँ पे ऐसा फील हो, ये ऐसे ही था, ऐसा हो नहीं रहा था, अभी ऐसा हो रहा है। ये करने पे हो रहा है, पहले करने पे नहीं हो रहा था। आराम मिलता है, ये जब बोन अलाइन होता है ना तो बहुत सारी चीज़ में फ्लेक्सिबिलिटी, रेंज ऑफ मोशन अच्छा हो जाता है। हाँ तो ऐसे भी मेरा नहीं फूटेगा क्योंकि मैं बहुत फोड़ती हूँ। मैं ना ऐसे ऐसे करके अच्छा बहुत फोड़ते हो फोड़ती हूँ। आंटी, अब ऐसे मुझे बोलना चाहिए ना आपको, मैं कोशिश कर रहा हूँ फुट क्यों नहीं, आप खुद ही फोड़ देते हो। नहीं, मैं ऐसे करके करके ना, नहीं, अच्छा है। हैंड भी ऐसा पूरा टाइम फोड़ते मैं तो फोड़ते रहते हैं। थोड़ा सा भी ये होगा ना, मैं ये हाँ। इधर डाल के फोड़ती हूँ। नी हैज बीन माय पैशन। यस, क्योंकि नी पेशेंट इसका बहुत ज़्यादा है, पर नी के तो अभी सबको प्रॉब्लम सबको ही है ना। प्रॉब्लम। मतलब मैंने नहीं सुना अपनी कोई दादी ने नी रिप्लेसमेंट किया, अभी तो लाइक अभी, और अभी वो एज 50 हो
ऑर्थो का तो पूरा रैकेट है। आया इनको लाउड पूरी पूरी हाँ शोतल में भी सेम हाँ इनका थोड़ा लाउड पूरा स्पाइन ना tail स्पाइन में होती- पूरा स्पाइन पूरा कुकर स्पाइन खोलेगा। तो शोतल क्या वो main છે. એ सबसे લાઈક આ ઘણું મેઇન છે ઇમ્પોર્ટન્ટ વાળું છે સ્પાઇન માટે આ પૂરા સ્પાઇનને અલાઇન કરી નાખે નીચે સુધી છેલ્લે ટેલ બોન જો આપણે હોય છે ને ત્યાં સુધી જાય આ બહુ સારું કામ છે મસ્ત બધાના બોનના ગેપ ખોલી નાખે એટલે ઓરિજિનલ પોઝિશનમાં લઈ આવે अच्छा लग रहा है आपको या मुझे तो ऐसे भी अच्छा लगता है मुझे स्ट्रेचिंग बहुत पसंद है और favorite करते नहीं पर अच्छा है आंटी आपका ये एज में हैं. आपका कभी होगा हाथ में भी तो डॉक्टर के पास मैं इनको भी सजेस्ट करती हूँ वो बोलेगी ना सुबह ये ऐसा हो गया मैं बोला इतना कर तो हो जाएगा ये YouTube वीडियो ढूंढते नहीं हैं, पर ऐसे आपको देख के ना ऐसा मुझे फील आता है कि आपका नाम क्या है नहीं आपका नाम अनुपमा रहना है ये अनुपमा वाली फीलिंग आ रही है सेम यू नो मस्त क्योंकि उनका एज तो डाउन है आपका एज तो उनसे काफ़ी ज़्यादा है पर फिर भी आप जो एक्टिव हो उनसे यंग लग रहे हैं यंग लोग की तरह एकदम इंस्पिरेशनल ये सब मैं ऐसे फोल्ड कुछ कुछ चीज़ें फोल्ड करने हैं सब कंफर्टेबल लगे इनफैक्ट मैं भी फोल्ड की वजह से ये प्रोफेशन में गया हूँ मुझे बचपन से बहुत शौक था नहीं now it will pick up भी काम क्योंकि people have started realizing the realizing- importance हाँ of this देखो ये मेरा पूरा छूट गया ये है ना एब्सोल्युटली छूट गया लग रहा है ना सन एकदम With sun. आइस क्या नाम है? अच्छा रिलैक्स